आपण मैंने जहाँ जान कि आमर गोटे ऑनरेबल डीजीपी ओडिशा निर्देश क्रमे गोटे स्पेशल ड्राइव चली जहाँ ना दि जाए ऑपरेशन प्रहार से ही परिप्रेक्षी में आज तारीख 15/9/2025 एट अबाउट 3:23 PM आईआईसी निर्देश क्रमे गोटे पेट्रोलिंग पार्टी बाहरी टुवर्ड्स बरपाली रोड जेहेतु कि मुख्य काम था सर एमवी चेकिंग आउ पेट्रोलिंग ड्यूटी रे सही परिप्रेक्षी में जे थिले पेट्रोलिंग पार्टी हेड सब इन्स्पेक्टर रविनारायण प्रधान से माने छिचिंडा चौक रे एमबी चेकिंग करुले से समय बरपाली रोड साइड रु टुवर्ड्स सोहला छक पर्यटन सोहला आड़े गोटे गाड़ी आसूला गोटे मारुति सुजुकी गोटे आर्टिका गाड़ी जार नंबर हूँ ओडी 17V6111 सेटा आसूला जिते अटकैले डीएल तथा अन्य जिते चेकिंग करागला से समय पागला डिक्की भितर गोटे कंट्राबैंड मटेरियल गोटे स्मेल आसला से परिप्रेक्षी में से सस्पेक्ट कले कि से भितर मे भी कंट्राबैंड कफ सिरप थाईपे से मैटरटाकू से माने उपरिस्थ अधिकारी आईएसी सोहला पीएस को जनाइले उपरिस्थ अधिकारी एसडीपीओ पदमपुर एवं लास्ट को एसपी को जनाइले से माने गोटे एग्जीक्यूटिव सर्च से गाड़ी भितर सर्च एंड सीजर पाई गोटे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को रिक्वेजिशन देते से रिक्वेजिशन को पाई तहसीलदार सोहला उपस्थित होते एवं सर्च एंड सीजर करला बेले से गाड़ी से जो गाड़ी रू 1325 नंबर ऑफ कफ सिरप से पागला जार जो परिमाण थिला प्रत्येक बोतल रे 100 ml एवं तरफ गोटे मारुति एर्टिगा कार जार रजिस्ट्रेशन नंबर ओडी 17V6111 एवं पक्षर 2टा मोबाइल फोन जब्त होती से माने 4 जन थिले ना हूँ रुक्मण कुंभार एवं गणेश मेहर गौरीनाथ त्रिपाठी आउ दयानिधि परुआ वर्तमान कैरेक्टर एंटिसीडेंट वेरिफिकेशन चली जो आमर एटा क्राइम जो केसटा अंडर इन्वेस्टिगेशन अच्छी आगु क्रिमिनाल हिस्ट्री रही सारी बहुत थर से फरवर्ड आम सीए बर्तमान आम वेरिफिकेशन चली तार जहाँ भी बाहर आम आगामी दिन में आपण मानक जनइबू इमान भितर थिला रुक्मण कुंभार गोविंदनाथ त्रिपाठी इमान भितर आगुरी थिला चली वेरिफिकेशन चली मार्केट वैल्यू करेंट वैल्यू 6 ରୁ 7 लाख हम।